Patel and who is the other one? Palash Jain. Okay. Palash is co-host, but he's not joined with the mic. Okay, so I'll remove him as co-host. Is the one I'll make Ashmi Vora. Ashmi and did I? Yeah. Ashmi and So you remove the other guy as the co-host. So Palash is still the co-host. Just a moment. Shardul, can you hear me? Yes, sir. Just raise your hand, Shardul. Yes, sir. This is your co-host for the day. Ashmi, can you hear me? Yes, sir. हाँ तो हमारे बैच में जो भी स्टूडेंट्स हैं उनको देखो एक बार बीच में कोई डिस्कनेक्ट होता है तो लेने ले लो एक बार. नंबर वन. नंबर टू, हु इज गोइंग टू टेक द पिक्चर्स ऑफ द बोर्ड टुडे? सर आई विल टेक इट. दिव्यांश. ओके. यस सर. सो दिव्यांश, टाइम टू टाइम आई विल कॉल यू एंड यू हैव टू टेक द पिक्चर्स. ओके. यस सर. Right, guys, can you tell me when you have finished binomial theorem, when you have finished with binomial theorem, you must have finished some part of combinatorics also. May I know what is that? Have you finished with NCR? Yes. Yes. Yes, sir. What exactly is NCR? Can anyone tell me? The number of ways you can select n objects. Number of ways you can select r objects from a set of n objects. N distinct objects. Number of ways selecting n distinct object. Sorry, r distinct object from n distinct object. Yes, yes, sir. Yes, yes, sir. This is how you have written the definition of NCR. Yes, sir. Yes, sir. Number of ways. This guys, we are starting today. Number of ways selecting R distinct object. From N distinct objects for a purpose. इसको छोड़ते हैं फिलहाल, इसको बाद में समझेंगे. Distinct objects is equal to NCR. This guys you have done, and you have done few questions depending on this. Am I right? बहुत सारे. Yes, yes, sir. Yes, yes. Not few, you have done more, many, you're right. Yes, sir. There are many questions you have done. Few theorems, yes, also you have proven regarding this. You must have proved this theorem. NCR is equal to N by R, N minus 1, CR minus 1. Yes. Yes. Yes, sir. Tons. This theorem also you have done using NCR properties actually. Right, but have you utilized the combinatorics part here? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Can anyone explain me how do you get NCR is equal to N by R, N minus 1, CR minus 1 without writing the formula for a reflection? Or I'm getting back now. Sir, wo autofocus hai aap. Wo thoda sa rahega beech pe bhi aaj. Haan, bolo. Can anyone prove it
without using the formula. No one? Guys, you said you have done it. Kairav, you want to say something, bache? So the formula, matlab, which formula? NCR is equal to N by R, N minus 1, CR minus 1. How do you use combinatrix in this formula? सर ने एक्चुअली प्रूफ नहीं करवाया था सर ने खाली फैक्टोरियल में कन्वर्ट करके सब कर अच्छा फैक्टोरियल में कन्वर्ट करके प्रूफ किया है ओके वी विल डेफिनेटली नॉट यूटिलाइज इट एट दिस पॉइंट वी विल प्रूव इट बाय द टाइम ओके बट दिस इज व्हाट वी हैव डन दिस इज द फर्स्ट पॉइंट एक्चुअली गाइस वन यू हैव डन दिस एक्चुअली इसी ये वाला चैप्टर है ना ये चैप्टर तुम कुछ बुक्स हैं या फिर कुछ गाइड्स हैं या एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक है वहां से मत पढ़ो वो इसमें कुछ फॉर्मुलाइज वगैरह याद कराने की कोशिश तुम लोगों को करते हैं उससे इस चैप्टर में ग्रिप नहीं आएगी कंसेप्चुअली क्लास में जो चल रहा है ना उसके अकॉर्डिंग जाओ फिर क्वेश्चन करने में मजा आएगा फील आएगा क्वेश्चन इस पर्टिकुलर चैप्टर का बेसिक है इसमें तुम्हें फील आना चाहिए कि हाँ ऐसा हो रहा है अच्छा एक बात ध्यान दो इसको इस तरह से समझते हैं हम लोग जैसे एक हेक्सागन में बना रहा हूं वैसे बन गया क्या yes. बच्चों ये हो गया तुम्हारा सिनेमा हॉल ये पिक्चर देख रहे हो तुम इधर और उसमें एंटर करने के लिए ये हो गए तुम्हारे डोर्स ओके अब मानो एक यहाँ पे कोई बंदा है लाइक यू नो कोई बंदा है इधर राइट इसको इसको ये पिक्चर हॉल में एंटर करना है और फिर बाहर निकलना है आई रिपीट इसको इस पिक्चर हॉल में एंटर करना है और बाहर निकलना है तो इसको हम लोग कुछ D1 D2 D3 D4 D5 ऐसा कुछ नाम देते हैं बंदो इसको बच्चों इसको एंटर करना और बाहर निकलना ए नंबर ऑफ वेज मेरे को देखने हैं कोई मतलब कोई अगर तुम में से कोई बंदा ये देखे कि यार कि किस डोर से एंटर करता है और किस डोर से बाहर निकलता है वो मुझे यहाँ लिखना है राइट तो बच्चों अगर ये D1 से एंटर करे अगर ये D1 से एंटर करे तो एग्जिट करने के वेज ऐसा उसने दिया है क्लास में कि जिससे एंटर करेगा राइट उससे एग्जिट नहीं करेगा ये तो आप लोगों ने देखा होगा आप थिएटर जाते हो तो जिधर से एंटर करते हो जनरली वो अलाउ नहीं करते आपको एग्जिट करने के लिए बराबर ना बच्चों यस यस तो ये उसने दिया कि जिससे एंटर करोगे उससे एग्जिट नहीं करोगे तो बच्चों मान लो D1 से उसने एग्जिट एंटर किया मतलब वो बोल रहा है कितनी तरह से ये एंटर एंड एग्जिट कर सकता है एंटर एंड एग्जिट कर सकता है तो बच्चों मान लो इसने D1 से एंटर किया तो D1 से एंटर किया तो एग्जिट किस किस से कर सकता है अब अच्छा तुम्हें लगता है क्या इसके आगे वाले सारे वेज लिखने चाहिए अगर वो D5 से एंटर करे तब भी उसके 4 वेज ही रहेंगे ना बच्चों यस सर 4 की पावर 5 इनफैक्ट 5 वेज रहेंगे 4 वेज रहेंगे 5 वेज 4 वेज तो बच्चों तुम जब काउंट करोगे कि ये D1 से घुसा फिर D2 से बाहर निकला पहला तरीका हो गया
D1 से घुसा, D3 से बाहर निकला, दूसरा तरीका हो गया। थर्ड वे, फोर्थ वे, फिफ्थ वे, सिक्स्थ वे, सेवंथ वे, एट्थ वे, बच्चों कितने हुए? 4 + 4 + 4 How many times बच्चों? 5 times. 20. Right? This is called counting without actually counting. यहाँ तो हम लोगों ने count किया है। अच्छा वैसे देखा जाए तो ऐसा बोल सकते हैं कि इसके एंटर करने के हर एक तरीके के साथ में एग्जिट करने के कितने तरीके जुड़े हुए हैं, 5 ways जुड़े हुए हैं ना। तो टोटल नंबर ऑफ वेज हम लोग यहाँ ऐसे ऐसे भी लिख सकते थे ना कि 4 ways उसके, 5 ways उसके एंटर करने के हैं तो 4 ways उसके एग्जिट करने के रहेंगे। हर एक इन 5 ways में से हर एक तरीके में एग्जिट करने के 4 ways इंडिपेंडेंट है, बताओ बच्चों है कि नहीं? यस सर। तो ये चीज में तुम लोग को जो सीखना है ना वो क्या सीखना है कि फर्स्ट इवेंट जो हो चुकी है, आई रिपीट, जो फर्स्ट इवेंट हो चुकी है, जो फर्स्ट एक्शन हुआ है, वो फर्स्ट एक्शन सेकंड वाले एक्शन पे डिपेंडेंट है कि नहीं है। अगर बच्चों डिपेंडेंट नहीं है तो मल्टीप्लाई होएगा, तुम यूं समझ लो उसको। अगर कहीं पे ये वर्ड यूज होता है और तुम लोग कंफर्टेबल हो इस वर्ड के साथ में कि ये यही हो रहा है तो बच्चों ये सिंबल है मल्टीप्लिकेशन, ठीक है ना? Yes, और ये जो वर्ड है ना बच्चों ये आइदर और राइट, ये सिंबल है किसका? एडिशन का। ये फिक्स है, मतलब इसको हम लोग बहुत डिटेल करेंगे बच्चों, बहुत डेप्थ में जा सकते हैं इस चैप्टर में। मैं जब ओलंपियड का लेक्चर लेता हूँ इसमें, आई हैव सीन लाइक यू नो यू कैन गो टू हेल, इतना डेप्थ में जा सकते हो, उसकी जरूरत हम लोग को आईआईटी में नहीं पड़ती है, राइट? लेकिन जितनी आईआईटी में जरूरत पड़ती है उसमें अंडरस्टैंडिंग की ज्यादा जरूरत पड़ती है, रट नहीं सकते। अच्छा इसमें बुक्स में क्या किया हुआ है, बुक्स में जैसे किसी स्टूडेंट को एक पर्टिकुलर प्रोफाइल समझानी है उसको, अगर वो समझ नहीं पा रहा है, अंडरस्टैंडिंग नहीं है, तो उसका फॉर्मूला बना के लिख दिया उसने। एग्जाम में फॉर्मूला बना करके जो क्वेश्चन आता है वो आपको सॉल्व होता ही नहीं है एक्चुअली, राइट? पीएनसी के क्वेश्चन ज्यादातर प्रोबेबिलिटी में यूटिलाइज होते हैं, और आप ये मान के चलो अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग प्रॉपर नहीं है तो आपको पीएनसी का क्वेश्चन एग्जाम्स में सॉल्व नहीं होने जा रहा है। बच्चों कुछ इस तरह से समझो इसको, काउंटिंग विदाउट एक्चुअली काउंटिंग में अगर मैं ये क्वेश्चन लू एक बार, मानो कि बच्चों 12 रेस्टोरेंट है और 10 आइसक्रीम पार्लर्स है, राइट? और बच्चों क्वेश्चन पूछा गया कि एक पर्सन जो है कितनी तरह से, ये हो गया बच्चों फूड और ये हो गया आइसक्रीम। बच्चों क्वेश्चन पूछा गया कि कितनी तरह से एक बंदा फूड और आइसक्रीम, मतलब उसके पास में बच्चों घर से निकलते टाइम चॉइस हो गया एक्चुअली, उसकी पॉकेट मनी क्या अलाउ कर रही है कि या तो वो फूड ही ले सकता है या फिर वो आइसक्रीम ले सकता है, ये क्वेश्चन है। और बच्चों सेकंड क्वेश्चन है, इन हाउ मेनी वेज ही कैन टेक फूड एंड देन आइसक्रीम। बच्चों वो देन लिखने की जरूरत नहीं थी, एंड आइसक्रीम सफिशियंट था। बच्चों एक बात बताओ, उसके पास में यहाँ नंबर ऑफ वेज कितने बच रहे हैं, तो मैं तुरंत पकड़ में आ जाना चाहिए सर। 12 वेज से वो आइसक्रीम खा सकता है और 10 वेज से, मतलब वो शॉप्स पे जाएगा, देखेगा फर्स्ट शॉप आई कैन टेक फूड फ्रॉम दिस शॉप और दिस शॉप और दिस शॉप, 12 वेज से वो फूड ले सकता है, रेस्टोरेंट 1 से रेस्टोरेंट 12 तक, और आइसक्रीम पार्लर I1 से लेके I10 तक 10 वेज से वो आइसक्रीम ले सकता है। टोटल नंबर ऑफ वेज कितने रहेंगे बच्चों यहाँ पे? 22। इसमें किसी को डाउट है क्या? नो सर। नो सर। अच्छा लेकिन ये वाला, अच्छा ये दिख रहा है तुम लोग को? यस सर। यस सर।
अच्छा लेकिन ये वाला पार्ट ध्यान दो, फूड एंड आइसक्रीम। अब अरे उसमें मतलब नंबर ऑफ वेज कितने होंगे पहले तो ये बताओ। अगर ये अगर हम लोग ये रट लें एक बार, रट लें राइट, तो नंबर ऑफ वेज में पता है ना कितने आएंगे बच्चों? 120। ये एक्चुअली हम लोगों ने विदाउट काउंट किए हुए आंसर लिख दिया है, लेकिन बच्चों तुम लोगों को पता है जैसे वो रेस्टोरेंट वन पे गया तो आइसक्रीम कितनी तरह से खा सकते हैं बच्चों? I1, R1 से I2 और फिर R1 से I10, कितने वेज हो गए बच्चों? 10 वेज हो गए ना। रेस्टोरेंट वन से वो फूड लेगा, उसके बाद आइसक्रीम के लिए उसके पास 10 चॉइसेस है, मतलब 10 वेज से वो रेस्टोरेंट वन से अगर फूड लेता है तो आइसक्रीम वो 10 वेज से किसी भी पार्लर से ले सकता है। दिस इज व्हाट आई एम सेइंग, हैव यू अंडरस्टूड बच्चों? Yes, sir. All right. Similarly, बच्चों, R2 से अगर वो स्टार्ट करे, R2, I1 से, देखो ये वाला तरीका और ये वाला तरीका इंडिपेंडेंट है और आ रहा है, या तो ये ऐसा करेगा या ऐसा करेगा या फिर ऐसा करेगा या फिर ऐसा करेगा, ये सब ऐड हो गए बच्चों। 10 वेज यहाँ आएंगे तो बताओ R2 से R2 I10 ये कितने तरीके होंगे बच्चों? 10 एंड सिमिलरली बच्चों, सिमिलरली आर कितने रेस्टोरेंट से? 12। आर 12 से I1, इसमें भी वही तरीके होंगे कि नहीं होंगे बच्चों? R12 से I10। बताओ बच्चों, या आप लोगों ने काउंट किया है एक्चुअली, या आप लोगों ने काउंट किया है, या आप लोगों ने डायरेक्ट बता दिया है कि यार काउंट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो ये वाला पार्ट आ रहा है ये इटसेल्फ हमें अनाउंस कर रहा है इसके नंबर ऑफ वेज कितने रहेंगे? 120। बताओ बच्चों ये काउंटिंग करोगे तो कितने आ जाएंगे? 120। किसी बच्चे को यहाँ पे इस पर्टिकुलर जगह में काउंटिंग विदाउट एक्चुअली काउंटिंग में कोई प्रॉब्लम है क्या? नो सर। ऑलराइट, मैं एक बार नाम भूल गया, किसको हम लोगों ने रिस्पांसिबिलिटी दिया था पिक्चर लेने के लिए? दिव्यांश को दिया था, दिव्यांश को। हाँ दिव्यांश, ये कॉपी कर रहे हैं तो बच्चों कॉपी कर लो। बच्चों आज के लेक्चर में हम अच्छी खासी हाइट पे पहुंच जाएंगे इस चैप्टर में, ठीक है? तो एकदम शुरुआत से मतलब ठीक से समझ के पढ़ो। इसमें क्या होता है, कुछ बच्चे जो ओलंपियाड के लिए पढ़ रहे हैं या ओलंपियाड में प्रीवियस लेवल्स पास आउट कर चुके हैं, उनको शुरू शुरू में लग रहा होता है कि यार हम लोग बड़ा एलिमेंट्री पढ़ रहे हैं, लेकिन जे एडवांस का जो क्वेश्चन होता है और जो ओलंपियाड में जिस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनमें थोड़ा डिफरेंस होता है बच्चों। ये गेम पूरा बेसिक्स है एक्चुअली, मतलब अगर तुम्हें बेसिक समझ में आ रहा है तो सब कुछ समझ में आ रहा है ये मान के चलो, राइट? तो बच्चों एक बार फटाफट से कॉपी करो और दिव्यांश इसका स्क्रीन शॉट अपने ग्रुप पे डाल दो बेटा। यस सर। बच्चों विजिबिलिटी इश्यू तो नहीं है कहीं पे कुछ? नो सर। नो सर। नो सर। बच्चों मैं अब ये मल्टीप्लिकेशन इस तरह से यूटिलाइज नहीं करने वाला, क्योंकि तुमने एनसीआर पढ़ा हुआ है, डेफिनेशन ऊपर लिख दी है हम लोगों ने, तो हम लोग थोड़ा एनसीआर यूज करेंगे ज्यादातर क्वेश्चंस में भी, है ना? तो वो ऑर्डिनरी वे हम लोग नहीं रखेंगे, काउंटिंग प्रिंसिपल, डिजिट्स बनाना है, दिस दैट, आएंगे उस चीज पे भी हम लोग बाय द टाइम, पर अभी फिलहाल नहीं, आज के डेट में नहीं। ये हो गए दो क्वेश्चंस बहुत आज के लिए। आपने अगर कॉपी कर लिया हो तो प्लीज मुझे डन बोल देना एक बार। दिव्यांश गया ग्रुप पे, गया ये? Yes, sir, send. Alright. बच्चों किसी का अगर रह गया होगा ना नीचे तो वो आप ग्रुप पे जो लिखा हुआ उससे देख करके उतनी जगह छोड़ के वहां से लिख लो, बराबर है? Can I erase this? Yes, sir. Alright. बच्चों पढ़ते टाइम में किसी का भी जो ईयरफोन है ना वो बाहर अगर आप निकाल रहे हो, आपको वॉशरूम जाना है, तो आप एक बार बता करके और फिर बाहर जाओ ताकि मैं बोलूं और फिर पता लगे स्टूडेंट का रिस्पॉन्स ही नहीं आ रहा है। बच्चों ध्यान दो क्वेश्चन क्या पूछा गया है।
हम लोग अभी काउंटिंग प्रिंसिपल पे ही चल रहे हैं, जिसको हम लोगों ने कोई भी अथॉरिटी वाइज नेम नहीं दिया है, और हम लोग रट के पढ़ना भी नहीं चाहते किसी चैप्टर को। एक्चुअली अंडरस्टैंडिंग इंपॉर्टेंट है बच्चों, इसमें बुक्स के अकॉर्डिंग बिल्कुल भी मत जाओ। तुम्हें बुक्स जो है फॉर्मुलाइज रटवा देंगी और बाद में पता लगेगा कि क्वेश्चन सॉल्व हो नहीं रहा है, राइट? अच्छा क्वेश्चन है ये, सॉरी सिटी ए से सिटी बी थ्री वेज टू गो, सिटी बी टू सिटी सी, आप लोगों को आंसर नहीं करना है पूछा, देर आर फोर वेज टू गो। ये ऐसे एरो नहीं लगाना चाहिए था, बट ठीक है चलेगा। बच्चों एक बात ध्यान रखो, इस चैप्टर में हम लोग को इमोशनली कम पढ़ना है, प्रैक्टिकली ज्यादा पढ़ना है। मैं बोल रहा हूँ सिटी ए से सिटी बी जाने के कितने तरीके हैं, लिखा हुआ है देयर आर थ्री वेज, राइट? देयर आर थ्री रोड्स, यू कैन से इस रोड से जा सकते हो, ये रोड से जा सकते हो, ये रोड से जा सकते हो, राइट? आपको बोलेगा कि सर नंबर ऑफ वेज अगर आप पूछ रहे हो ए से बी जाने के, तो मैं दौड़ के जा सकता हूँ, मैं फ्लाई कर सकता हूँ, या फिर मैं हो सकता है कि ऐसे भी जाने के लिए ऐसे, मतलब नंबर ऑफ वेज, वो जो इमोशनल वेज है ना, उन सबको कनेक्ट नहीं करना है। नंबर ऑफ वेज मतलब रोड से जाना है, थ्री वेज है रोड से जाने के लिए, ठीक है? ऐसे बी जाने के लिए देयर आर थ्री वेज, बी से सी जाने के लिए थ्री वेज ही है, फ्लाई करके नहीं जाना है, नंबर ऑफ वेज को ध्यान देना है हम लोग को, ठीक है? अब बच्चो इसमें जो क्वेश्चन बन रहा है, वो क्वेश्चन बन रहा है बच्चों। दो मिनट का टाइम है, सब लोग सोच के आंसर लिख लो। हैंड रेस करते जाओ बच्चों। जिनके सारे बन चुके हैं हैंड रेस करते जाओ। ओनली 17 स्टूडेंट्स, 18, 19।
35, 39, 40. अभी तक तो 100 सारे ऊपर हाथ हो जाने चाहिए थे, बिकॉज दिस इज फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग. अगर वो किसी को नहीं भी आती है तो 7th 8th स्टैंडर्ड में बच्चों इस तरह के क्वेश्चन हम लोग करते हैं. सर इधर मैक्सिमम लोग बी के डी सी है. सर हम लोग का नहीं वो पोल किया था तो वैसे सबसे ज्यादा बी के डी सी में आता है. मतलब जो कुछ वोट नहीं करते बॉदर नहीं करते सर वैसे. नहीं जो बॉदर नहीं करते वो आईआईटी नहीं जाएंगे, और जो आईआईटी नहीं जाएंगे उनके लिए मुझे बहुत दुख है फिर. वो गलत है, दिस इज नॉट करेक्ट. मतलब बॉदर करो, थोड़ा इंटरेक्शन भी रखो और सीखो ठीक से. बच्चों एक बात समझ लो, ये स्टार्टिंग ऐसी है जो लकीली आई एम टेलिंग यू जनवरी मंथ और नवंबर मंथ के बीच में 2 महीने आते हैं. इसमें अभी से हम लोग इंटरेक्शन में आ गए, मतलब 100% स्टूडेंट को अपना फुल एफर्ट देना चाहिए. मंडे से तो तुम्हें पता है एक अलग ही तरह की स्टडी स्टार्ट हो जाएंगी. मतलब पूरा सिलेबस हर वीक रिवाइज कर रहे हैं. क्या बच्चों बताओ, क्या गैस क्या कर रहे हो तुम लोग? मैंने जो बोला उसका क्या मीनिंग है? मंडे से क्या डिफरेंट हो जाएगा बच्चों? 20 क्वेश्चन ऐसे हो जाएंगे कि हर वीक तुम्हें मेजर टेस्ट की प्रिपरेशन मिल जाएंगी. मैथमेटिक्स में तुम्हें टेंशन आएगी ही नहीं एक्चुअली, तुम देखना. इसलिए अगर वो जो तुम बोल रहे हो, अच्छा वो वर्ड कौन सा यूज किया था? आई वांट टू हियर दैट वर्ड. एमकेडीसी फुल फॉर्म क्या हो गया? डोंट नो डोंट केयर. चलो पता है टीचर्स को भी कहीं कहीं हर जगह में हर साल कुछ नया सीखने को मिलता है. बट ये हमें भी केमिस्ट्री सर से पता चला. ये वो जब पोल कर देते तो ज्यादा बच्चे तो करते ही नहीं थे, मतलब रिप्लाई भी नहीं करते. यस नो दोनों आंसर में से कोई एक भी नहीं देते थे वैसे. अच्छा ऐसे लोग भी बहुत सारे हैं. नहीं बट ये 83 के अलावा बचे हुए हैं, इनमें किसी का नाम में लूंगा तो फिर रिमूव भी हो जाएगा ना स्टूडेंट. हाँ बच्चों तो ये तो 86 का आ गया, मतलब ज्यादातर लोगों का आ गया. अच्छा ये आंसर मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे. दिस इज 3C1. I'm not writing 3 बच्चों. 3C1. बताओ ठीक है ना? 3 में से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकता है. Yes sir. Yes sir. Right. अच्छा B2C. 4C1. 4C1. है ना बच्चों? Yes sir. अब बच्चों A2C. A2C बताओ. 3C1 into 4C1. Yes sir. Yes sir. 3 में से कोई भी एक रास्ता सेलेक्ट करेगा 3C1 वे से एंड 4C1 वे से. बच्चों जो एक्शन है इस एक्शन पे ध्यान दो. एक्शन एंड वाला हो रहा है कि और वाला हो रहा है वो तुम्हें समझ में आना चाहिए. जैसे एक्शन कैसे हो रहा है, जैसे देखो ये रूट वन बोल देते हैं इसको. रूट वन पे जब जाएगा तो 4 तरीके होंगे. मतलब सी पे बी पे पहुंचने के बाद रूट वन से बी पे पहुंचेगा तो रूट टू पे जाने के लिए 4 वेज राइट. और अब और आया बच्चों 4 प्लस रूट टू से जाएगा तब भी 4 तरीके, और रूट थ्री से जाएगा तब भी 4 तरीके. तो जो 4 + 4 + 4 कितना हो जाएगा? 12 हो जाएगा, बराबर ना? Yes, तो अगर मैं ऐसा बोलूं कि 3C1 वेज से यहाँ से जा सकता है एंड देन 4C1 वेज से यहाँ जा सकता है. यहाँ एक्शन कौन सा हो रहा है बच्चों? एक्शन और वाला हो रहा है कि एंड वाला हो रहा है? अगर मैं इसको बाइफरकेट करूंगा तो बच्चों इसको भी बाइफरकेट करके ही सॉल्व करना पड़ेगा. मतलब क्या हुआ, या तो इस तरह से जाएगा तब 4 तरीके ही होंगे, या फिर इस तरह से जाएगा तब 4 तरीके होंगे, फिर इससे जाएगा तो ऐड कर दो राइट, अदरवाइज मल्टीप्लाई. बच्चा ये बताओ ये ए टू सी एंड देन ए टू सी. बच्चों ये ध्यान दो एक्शन पे, ध्यान दो कैसा है एक्शन बच्चों? मल्टीप्लीकेशन वाला एक्शन है यहाँ पे क्या? मल्टीप्लीकेशन. तो बच्चों इसका आंसर आ गया ए टू बी में 3C1 इंटू 4C1 इंटू 4C1 इंटू 3C1. बच्चों यही आंसर आ रहा है ना? यस सर. बराबर ना बच्चों? इसमें ऐसा नहीं है, समझो एक चीज. मतलब उसने जो क्वेश्चन पूछा ऐसा नहीं कि सर मैं ए टू बी गया, बी टू ए फिर आया राइट, फिर ए टू बी गया, फिर बी से सी गया. ऐसा नहीं है यहाँ पे, या ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा हुआ है. मैं वही तुमसे कह रहा हूँ कि क्वेश्चन की प्रैक्टिकलिटी पे जाओ, इमोशनैलिटी पे मत जाओ. क्या मैं ऐसा भी तो कर सकता हूँ
ए से बी गया फिर कुछ भूल गया तो बी से ए पे गया, नंबर ऑफ वेज, वैसे तो बच्चों कितने वेज हो जाएंगे, इनफाइनाइट हो जाएंगे ना। यस क्वेश्चन जब भी पूछेगा तो क्लियरली तुम्हें मेंशन होएगा कि वो क्या पूछ रहा है, उसकी एक्शन को समझो एंड और ये दोनों चीजों को समझो। इसको थोड़ा और हाईलाइट करेंगे बाय द टाइम। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन है ए टू सी, ए टू सी और सी टू ए, इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि इस बंदे के पास जो ट्रेवल कर रहा है इसके पास में ऑप्शन है, या तो वो ए से स्टार्ट करके सी पे जाए या फिर वो सी से स्टार्ट करके ए पे जाए। तो बच्चों ये जो एक्शन है, ये जो एक्शन है, ये क्या आंसर दे रहा है तुम बता सकते हो? इसको या तो कॉपी कर लो या फिर इसका पिक्चर एक डाल दो, दोनों में से कुछ कर लो। जो नेक्स्ट बोर्ड चाहिए मेरे को नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। धीरे धीरे सीखेंगे बच्चों, तुम देखोगे एंड में जाके अच्छे प्रॉब्लम्स में चले ही जाएंगे, आज ही के डेट में चले जाएंगे। सर हो गया। ऑलराइट दिव्यांश। यस सर डन। बेटा ग्रुप पे इमीडिएट डाल दो ताकि किसी बच्चे ने अगर समझा नहीं। हाँ हाँ वो फिर एंड में क्या करना, एक पीडीएफ हर बच्चा एक लेक्चर में एक ये रिस्पॉन्सिबिलिटी तो ले ही सकता है ना। ओके तो एंड में एक पीडीएफ बना करके और फिर कंफर्म कर देना इसको। सर मैं यस सर मैं बोल बेटा ठीक है ओके। अच्छा मुझे तो तुम बोलोगे ना डिजिटल बोर्ड के लिए आई स्टार्ट ऑन दैट आल्सो दैट यू हैव टू टेल मी इन वन और टू लेक्चर I can start that. अच्छा एक चीज समझो, इस पूरे चैप्टर में, इन दिस चैप्टर ऑल द प्रॉब्लम्स, अच्छा आई एम टॉकिंग अबाउट द एंटायर चैप्टर्स, एंटायर चैप्टर इन द सेंस जितने भी प्रॉब्लम्स है डिपेंडिंग ऑन, डिपेंडिंग लिखने से बच्चा बच्चों इसको लिखना चाहिए हम लोग को, इसके सारे प्रॉब्लम्स जो है ना, ये जो है ये जो तीन डिपेंडिंग ऑन, ये जो तीन चीजें है ना बच्चों उस पर डिपेंडेंट है, मतलब इन तीनों चीजों को मिक्स कर करके तुमसे प्रॉब्लम बना के मूर्ख बनाता रहेगा तुम लोग को। अब देखना यह है कि तुम कहाँ पे उसको डिस्टर्ब हो जाते हो और सॉल्व नहीं कर पाते हो, या फिर किस जगह में तुम समझ जाते हो उसका मीनिंग क्या है, राइट right? क्वेश्चन गलत होने के चांस खत्म हो जाए। अंडरस्टैंडिंग जिसका धीरे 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 बढ़ता चला जाएगा उसको इस चैप्टर में बहुत मजा आने जा रहा है पक्का। हाँ डे वन जो मिस कर रहा है, डे टू जो बीच बीच में मिस कर रहा है, उसके लिए डे थ्री के बाद वाली चीजें खत्म हो जाएंगी, राइट? फिर उसको वेट करना पड़ेगा मुझे लगता है 3-4 वीक्स के लिए जब तक ये चैप्टर खत्म नहीं होता। और जो एक पहला एक्शन है सिलेक्शन जो हम लोगों ने अभी अभी बात की है, राइट? दूसरा है बच्चों अरेंजमेंट फैक्टोरियल्स। हाँ वो सिखाएंगे, अभी सेकंड वाला एक्शन सिखाएंगे, वो अभी तक यूज किया नहीं हम लोगों ने। और तीसरा है बच्चों डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन बच्चों आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। ये तुम कर चुके हो ऐसा मुझे पता लगा था, बट स्टिल ठीक है नहीं किया है तो इसके कुछ क्वेश्चन तो हम लोग आज करेंगे, राइट? सिलेक्शन अरेंज एंड डिस्ट्रीब्यूशन। बच्चों अरेंज करना किस तरह का, अरेंज करने का मीनिंग क्या मानो कि ये एबीसी। सर अरेंजमेंट के भी 2-3 क्वेश्चंस करवाए थे सर ने, ठीक है ना बच्चों कर लेते हैं ना, क्या दिक्कत है? छोटा छोटा पार्ट है, किसी का मान लो ध्यान नहीं है अभी तक उसने किया नहीं है तो 2 मिनट लगेंगे। सर अरेंजमेंट का मतलब बच्चों शफलिंग जो है ना बच्चों उसका। हाँ बोलो ना, आपने एच नहीं लिखा, शफलिंग लिखा आपने, क्या बोल रहे हो सर? वो स्पेलिंग गलत है, स्पेलिंग सर SHU। अरे यार क्या, यार क्या ध्यान देता है यार, इन चीजों को ध्यान देगा क्या? हाँ बच्चों एबीसी, एसीबी,
सीएसी, बीसीए, सीएबी, सीबीए, बराबर ना बच्चों? ये शफलिंग हो गया, मतलब ये सीखेंगे, मतलब ये बहुत डिटेल में सीखेंगे, लेकिन ये शफलिंग हो गया, इस तरह की शफलिंग, राइट। अच्छा, डिस्ट्रीब्यूशन का क्या मीनिंग हो गया बच्चों? डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या हो गया? ऐसा मानो कि देयर आर थ्री बॉक्सेस, बी वन, बी टू, बी थ्री। बच्चों जितने क्वेश्चन अच्छे बनेंगे ना, इन तीनों को मिक्स करके वो क्वेश्चन बनाएगा, बाद में बात करेंगे। और बच्चों तुम्हारे पास में आर्टिकल्स है ए वन, ए टू, ए थ्री, ए फोर, ए फाइव। ये फाइव आर्टिकल्स को इन तीन बॉक्सेस में डिस्ट्रीब्यूट करना है, राइट। तो कोई बोलेगा सर ए वन ए टू बी वन में डाल देते हैं और ए थ्री ए फोर फाइव बी टू में डाल देते हैं, बी थ्री को ब्लैंक छोड़ देते हैं। ब्लैंक छोड़ना भी एक डिस्ट्रीब्यूशन हो गया बच्चों, राइट। इस पे नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स बनते हैं बच्चों, मतलब इस पे आप मानो कि अगर मैं इन तीनों को मिक्स कर दूं तो वही तो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन पूरा चैप्टर हो गया। ये तीनों को मिला के जब चैप्टर आएगा तो उसमें दो से तीन लेक्चर हम लोग को लगेंगे वहां तक पहुंचने में। उसके बाद में मिक्स करके नई नई थियरम्स उसमें जो डेवलप होती है, कॉम्बिनेटरियल स्टेटमेंट्स जो डेवलप होते हैं, उनको टाइम टू टाइम हम लोग पढ़ते चले जाएंगे। लेकिन बच्चों ये तीन से मिला करके ही हम लोग को सारे क्वेश्चंस जो है वो हैंडल करने हैं। अब मानो बच्चों कोई क्वेश्चन इस तरह का तुम लोग को पूछा जाए, इस बोर्ड पे काम चलेगा अभी। जो क्वेश्चन है हम लोग यहाँ पे है अभी, हाँ, 4 boys and 4 girls make a team of 4 persons such that at least one girl is in the team. अच्छा, मैंने हैंड्स लोअर किए हैं। हम लोग कहीं भी हाई तो नहीं कर रहे हैं, एकदम ऑर्डिनरी वेज में क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं। अच्छे क्वेश्चन में जब पहुंचेंगे तब इन्हीं क्वेश्चंस का हेल्प मिलेगा, इनको कैसे डिस्कस किया हम लोगों ने। हमेशा ध्यान रखो किसी एक एक्शन का सेकंड एक्शन पे अगर इम्पैक्ट है, आई रिपीट, आपने फर्स्ट एक्शन जो किया अगर वो सेकंड एक्शन को इम्पैक्ट करता है तो कभी भी मल्टीप्लिकेशन से डरो। बच्चों इसको इस तरह से समझो, सब लोग ध्यान देना इधर, सब लोग ध्यान दो। इनफैक्ट पहले ये क्वेश्चन करते हैं उसके बाद में सेकंड क्वेश्चन करते हैं। चलो बच्चों ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करो फटाफट से, जिसको हो जाए, जिसको आंसर आएगा हाथ में कर देना बच्चों। Only 7 students. Done, sir. Only 16 हुए हैं, दिख रहा है मुझे। जाने दो थोड़ा, 25 तक जाने दो, फिर बात करेंगे, इसको सीखते हैं। Oh, 34. All right. इतने स्टूडेंट सफिशियंट है, आप सब लोग सीखोगे कि जो तुमने किया है
वही मैं कर रहा हूँ कि कुछ डिफरेंट कर रहा हूँ, और किसी को अगर उससे भी डिफरेंट कुछ आइडिया है तो साथ मेरे साथ में शेयर करो बच्चों। इसमें ये जानना बहुत, ओ मीटिंग लॉक किया क्या बच्चों, इसमें ये जानना बहुत जरूरी होता है कि मेरा मेथड क्यों रॉन्ग है। मतलब तुम लोग क्या करते हो पता है, इस चैप्टर में क्वेश्चन सॉल्व करते हो, आंसर देखते हो पीछे, आंसर जब गलत आता है तो सॉल्यूशन देखते हो, सॉल्यूशन जब देखते हो तो तुम्हें पकड़ में आता है अच्छा मेरी ये गलती है, दिस इज नॉट करेक्ट राइट। तुम्हारे मेथड में पीछे आंसर देखने से पहले एक गलती पकड़ में आनी चाहिए, तुम्हारा मेथड एग्जैक्ट होना चाहिए, दैट इज मस्ट। एग्जाम में थोड़ी है क्राइटेरिया तुम लोग को मिल जाएगा कि चलो पहले कर लिया राइट, फिर एग्जामिनर से पूछ लिया भाई ये सही है कि नहीं है, ओके तो दोबारा ट्राई करते हैं। मतलब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मेथड वन बड़ा ऑर्डिनरी था मेथड, ऐसे केस बना लेते हैं लोग ठीक है। केस वन क्या है बच्चों, फोर बॉयज, नहीं नहीं एक गर्ल तो लगी है ना, वन गर्ल थ्री बॉयज, टू गर्ल टू बॉयज, थ्री गर्ल्स वन बॉय, फोर गर्ल्स जीरो, ये तो चल सकता है ना। यस सर, यस सर। अच्छा ये सारे बताओ, ये सारे केसेस जो है, ये सारे केसेस और हैं कि एंड है, और है सर, मतलब इन सारों केसेस का जो आंसर आएगा वो ऐड हो जाएगा ठीक है। अच्छा ये केस इंडिविजुअल जो केस है, अच्छा ये जो और पार्ट आता है ना, ये जो और है ना वो केसेस है। जब भी तुम्हें दिक्कत आए तुम्हें लगे कि यार ये तो केसेस बनाने पड़ रहे हैं, केसेस जहां बनेंगे वहां ऐड हो जाएगा बच्चों, है ना। और बच्चों जहां स्टेजेस आएंगी, स्टेजेस है, ये फर्स्ट स्टेज है तुम्हारी, ये मतलब फर्स्ट स्टेज क्या है, एक गर्ल को लेना, सेकंड स्टेज क्या है, एक गर्ल को लेने के बाद तीन बॉयज को लेना, ये स्टेज है। स्टेज वन क्या है, एक गर्ल को सेलेक्ट कर लो, स्टेज टू क्या है, तीन बॉयज को सेलेक्ट कर लो। बच्चों स्टेजेस कंप्लीट होने का मतलब तुम्हारा जो रिक्वायरमेंट है वो फिल हो रहा है एक्चुअली राइट। तो जहां स्टेजेस आएगा ना बच्चों, यानी जहां एंड आएगा उसका एक्चुअल मीनिंग जो है वो स्टेजेस है। ओके बच्चों इसका आंसर क्या आ गया बताओ, आउट ऑफ फोर गर्ल्स वी कैन सेलेक्ट वन गर्ल इन हाउ मेनी वेज, 4C1 इनटू 4C3 बताओ बच्चों, सही है ना। यस सर। 4C2 इनटू व्हाट बच्चों, 4C2 इन सबको क्या करोगे पता है ना, इन सबको ऐड कर। अच्छा किसी ने इसका आंसर निकाला था क्या, फाइनल आंसर सर 210 आ रहा था, 210 चेक कर लेते हैं एक बार। अच्छा मेथड वन ही हो, मेथड टू, अच्छा ऐसा भी तो कर सकते हैं कि एटलीस्ट एक गर्ल सेलेक्ट करनी है ना, तो एक गर्ल सेलेक्ट कर लेते हैं ना बच्चों 4C1 वेज से, क्या बोलते हो। Yes, sir. एक गर्ल सेलेक्ट कर लिया, अब बच्चे कितने बच्चे, टोटल नंबर ऑफ पर्संस कितने बच गए, 7 बच गए ना, 7 बच गए ना, तो 7 पर्संस में से एक पर्सन मुझे सेलेक्ट, कितने सेलेक्ट करने हैं बच्चों अभी, 3, 7C3 है ना। यस सर। अच्छा बच्चों ऐसा भी तो हो सकता है कि अपन 8 में से कोई भी 4 सेलेक्ट करें, ये जो 8 पर्सन्स है टोटल इनमें से कोई भी 4 सेलेक्ट कर दो। अब बच्चों 8 में से 4 सिलेक्शन जो हम लोगों ने किए हैं उसमें एक बार ऐसा भी तो हुआ है कि चारों बॉयज सेलेक्ट हो गए। यस यस सर। 8C4 में चारों बॉयज भी सेलेक्ट हो गए, से यस और नो बच्चों। यस यस सर। चारों बॉयज सेलेक्ट करने वाला पार्ट अगर मैं इसमें से निकाल दूं तो बताओ बच्चों कम से कम एक गर्ल तो इसमें आएगी ना। यस सर। यस सर। यस बच्चों इसका आंसर 210 है, इसका आंसर भी 210 है, लेकिन इसका आंसर 210 नहीं है।
क्या मिस्टेक है बच्चों? बच्चों 4C1 से तुमने एक गर्ल सेलेक्ट करी, बराबर। देखो तुम्हारा बेसिक समझने की कोशिश करो, ये गलतियां हम लोग कब कब करेंगे और हमें कैसे उससे रोकना है। ये एक्शन तुमने किया बच्चों, 4C1 से तुमने एक गर्ल ली। अब बच्चों बताओ 4C1 से जो तुमने गर्ल ली है उसका नाम अगर हम फिक्स कर दें अभी फिलहाल के लिए, मान लो हम लोगों ने G1 इधर में लिया, तब 7-3 वेस से हम लोग गर्ल सेलेक्ट करेंगे ना बच्चों। लेकिन 4C1 में क्या हम लोगों ने कोई गर्ल फिक्स की है? नहीं की ना बच्चों। 4C1 में इसमें ऐसा देखो, ऐसा भी हो सकता है, इसको इस तरह से समझो बच्चों, जैसे G1 हम लोगों ने सेलेक्ट किया, फिर सिलेक्शन हमारा हुआ B1, B2 और G2, ऐसा सिलेक्शन हुआ। बताओ ये 4C1 into 7C3 में ये एक शामिल है कि नहीं बच्चों? ये तीन यहाँ सेलेक्ट हो गए और एक यहाँ पे। अब बच्चों दूसरा सिलेक्शन G2 यहाँ किया और B1, B2 और G1 यहाँ सेलेक्ट किया। बताओ बच्चों G2 यहाँ सेलेक्ट किया ये इसमें, और 7C3 में ये सिलेक्शन किया, ये भी तो इसी का एक पार्ट है बच्चों, सेकंड पार्ट भी इसी का एक पार्ट है कि नहीं है? बताओ। यस सर। यस। और बताओ ये दोनों पार्ट सेम है कि नहीं है बच्चों? यस सर। यस सर। यहाँ भी G1, G2, B1, B2 सेलेक्ट हुआ और यहाँ भी G1, G2, B1, B2 सेलेक्ट हुआ, इसका मतलब इसका आंसर ज्यादा आएगा ना बच्चों? यस सर। यस सर। रिपीट हो रहा है ना, अगर इसका आंसर 210 है, मेरे पास इसका आंसर है नहीं एक्चुअली, मैंने रैंडम लिखा है क्वेश्चन राइट, लेकिन अगर इसका आंसर 210 है तो बच्चों इसका आंसर 210 से ज्यादा आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? यस सर। यस सर। रिपीट हो रहा है बच्चों, हैव यू अंडरस्टूड दिस? यस यस सर। यस। तो आगे समझना क्या है इसमें, मतलब समझने जैसा क्या है कि बच्चों एक एक्शन जो हमारा पूरा हुआ ना, वो एक्शन अगर सेकंड वाले एक्शन को इफेक्ट करता है, मतलब वो सेकंड एक्शन को इफेक्ट करता है कैसे बच्चों? 4C1 में जो गर्ल ली वो अगर फिक्स्ड गर्ल है, कौन सी वाली गर्ल ली है, तब 7C3 में लिखने में कोई दिक्कत नहीं है। जैसे बच्चों इसमें मैं अच्छा इसके इसको एक नए क्वेश्चन के थ्रू और हम समझेंगे कि इसका इम्पैक्ट कब नहीं आया, ऐसे लिखने का इम्पैक्ट कब नहीं आएगा, इसको भी हम समझने की कोशिश करते हैं। लेकिन बच्चों ये वाला मेथड जो है, ये तुम्हारा जो मेथड है, ये रॉन्ग मेथड है। तो एक्चुअली 210 उसका आंसर है सर, मैंने ये वाला मेथड यूज किया था। अच्छा तूने ये वाला यूज किया था क्या? फिर इसका आंसर क्या है? इसका बोलना, इसका आंसर क्या है? मेरे पास आंसर नहीं है। 69 अब बताओ, ये तो ब्लंडर ही हो जाता ना अभी, राइट? हाँ बच्चों कॉपी कर लो जरा फटाफट से एक बार। बच्चों मैं आपको राइट फ्रॉम डे वन, राइट फ्रॉम द फर्स्ट मिनट वी स्टार्टेड द रिकॉर्डिंग, मैं आपको बार बार रिपीट करके बोल रहा हूं, समझो इन चीजों को जो लिखा हुआ है। ये मत मान के चलो कि मैंने प्री ओलंपियाड में या फिर प्री आरंभों में मैंने ये कॉम्युनिटिक्स पढ़ा हुआ है तो मेरे लिए क्वेश्चन एक बार सॉल्व करके फिर थोड़ा सा अपना को भी पेंडिंग वर्क है वो करते रहो बाजू बाजू में। लेकिन बाय द टाइम जैसे जैसे ये चैप्टर जाएगा ना, तो बच्चों एक टाइम में ऐसे वर्टिकल चला जाएगा। मैंने IMO तक का लेक्चर्स लिया हुआ और मैंने देखा हुआ उसमें कि जिस तरह का क्वेश्चन उधर में पूछा जाता है उसकी डिफिकल्टी लेवल बहुत ज्यादा होती है, उसकी जो थिंकिंग प्रोसेस होती है वो अलग तरह की होती है बच्चों। IIT एडवांस मतलब जेई एडवांस इस तरह का क्वेश्चन जनरली नहीं पूछता है, तो इसमें जो सोचने का तरीका है वो रहेगा सेम, लेकिन इसमें क्वेश्चन जो वैरायटी है वो वैरायटी अलग होती है, इसलिए इसको सीखना बहुत जरूरी है। ये कॉपी करो बच्चों फटाफट से। दिवांश एक बार फोटो ले लो बेटा इसकी और ग्रुप पे डाल देना। यस सर। सर हाँ बोल बेटा। सर वो थर्ड मैटर में मतलब वो 8C4 - 4C4 सर, उसमें अगर चारों गर्ल्स भी मतलब सिलेक्ट किए वो भी एक्सक्लूड हो सकता है ना? देख सुन मेरी बात, मैंने तुझे पहला क्वेश्चन क्या बोला था याद कर, जब अपन लोग पाथ बना रहे थे ना, ए से बी में जाना, बी से सी में जाना। हाँ सर। तो हम लोग क्या सोच रहे थे उसमें? इमोशंस में जा रहे थे हम लोग, हरा ना, उड़ के भी जा सकते हैं, दौड़ के भी जा सकते हैं, है ना? ऐसे नहीं सोचना है। अब ये बता, पहले मैंने 8C4 नंबर ऑफ वेज जो लिए वो तरीके हैं जिसमें गर्ल्स बॉयज के सारे ग्रुप्स आ गए, एक्चुअली उन सारे ग्रुप्स में से सारी गर्ल्स आ गई उसको सब्ट्रैक्ट करना है, बराबर ना?
सारी गर्ल्स एक साथ इस ग्रुप में आ गई उसको, सॉरी सारे बॉयज एक साथ इस ग्रुप में आ गए उसको सब्ट्रैक्ट करना है, बराबर ना? हाँ सर। मतलब तूने क्या किया, अगर तू लिखे इस स्टेटमेंट को, ऑल सिलेक्शन माइनस ऑल बॉयज सिलेक्टेड, ऐसे लिखेगा ना? यस सर। सिलेक्ट फोर फ्रॉम एट माइनस रिजेक्ट ऑल बॉयज, बता यही लिखेगा कि नहीं लिखेगा? हाँ सर। अब बता इसका आंसर देने के लिए ये जो मैंने लिखा है ये करेक्ट है? यस सर। यस। अब तो ये मत बोल कि yes, सर आपने जो 4C4 किया उसमें से 4 गर्ल्स निकाल दिए। 4C4 में गर्ल्स भी निकल सकती है लेकिन हम लोग निकाल नहीं रहे, हम किसको निकाल रहे हैं? 4C4 बॉयज को निकाल रहे हैं, तो नंबर ऑफ वेज तो वही रहेंगे ना? यस सर। समझ आया कि नहीं आया तुझे? हाँ सर। हाँ, जब भी कोई तकलीफ इस तरह की होती ना उसको डिटेल करो, अपने दोस्तों में डिस्कस करो या फिर मुझसे डायरेक्ट डिस्कस करो, इग्नोर मत मारो। डाल दिया था तूने इसमें? यस सर। ऑलराइट, तो बच्चों एक काम करते हैं इसी क्वेश्चन में एक छोटा सा, हाँ बोलो। ग्रुप में तभी तक एक भी फोटो नहीं। अरे यार ग्रुप में नहीं डाल रहा क्या तू? सर आए यार, डाल दिया ग्रुप में नहीं है, तू ग्रुप में है ही नहीं एक्चुअली। पिछले बार तू नहीं होगा क्लास में? नहीं सर मैं था, बाद में मेरा नेटवर्क इशू हो गया तो मैं छूट गया था। हाँ तो एक बार नंबर तेरा चैट बॉक्स पे डाल दे, ग्रुप एडमिन तुझे ऐड कर लेगा, ठीक है? अच्छा ग्रुप एडमिन कौन है अभी, रेज योर हैंड। हाँ गोपाल, गोपाल प्लीज ऐड हिम यार। ऐसे तीन चार बच्चे हैं जिनका मैसेज मेरे पास में था, वो तीन चार बच्चे यहाँ पे गोपाल को ही डायरेक्ट मैसेज डाल दो अभी ड्यूरिंग द लेक्चर ओनली। Okay. So yeah, alternatively, can I send the link on the main group that we have? No. Link expired किया नहीं किया तूने? Sir, reset किया sir. Sir, expire करने का option नहीं है, बस reset कर सकते हैं। मतलब फिर से उससे नहीं। ऐसा कैसे हो सकता है कि expire करने का option नहीं है? Sir, reset करने का option। वो link से join नहीं कर सकते। Sir, उसने किसी। हाँ वही। हाँ, वो link से join नहीं कर सकते। हाँ, ठीक है। Okay. Guys, इस क्वेश्चन में छोटा सा चेंज मैं कर रहा हूँ, ध्यान दो सब। मैं अभी ऐड करूंगा नहीं कि बाद में? बाद में कर देना, एक बार ले ले इनका ये नंबर रहेगा ना तो उसको स्क्रीनशॉट ले ले और बाद में ऐड कर देना यार ये। लेकिन ये फोटो नहीं देख पाएंगे फिर, ये पिक्चर्स वगैरह देख नहीं पाएंगे। मैं पीडीएफ भेजूंगा बाद में बना के। पीडीएफ बना के भेजेगा ना ये? हाँ दिव्यांश पीडीएफ बना के भेज देगा। देखो बच्चों इसी क्वेश्चन में ये नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर डाल देना, वैसे क्वेश्चन नंबर बता दो ना यार एक बार तो ठीक रहेगा। क्वेश्चन नंबर 4 है, नहीं ये 4 है ना, ये वाला 4 है। हां ये वाला 4 है सही, ये वाला 4 था। हां तो ये 5 नंबर है बच्चों। 4 बॉयज एंड 4 गर्ल्स मेक अ टीम ऑफ 4 पर्संस सच दैट एट लीस्ट 1 गर्ल इज इन द टीम हु इज मेड कैप्टन। अच्छा छोटा सा ही चेंज है, सब लोग ध्यान दो इसमें। हाँ मेथड 1, अच्छा आप लोगों को नहीं करना है ये क्वेश्चन, ठीक है? आप लोगों को सीखना है इस क्वेश्चन को। अच्छा चलो पहले एक बार 2 मिनट के लिए सब बच्चे ट्राई कर लो, 2 मिनट के लिए, ताकि सारे को एक चांस रहेगा कि मैंने ऐसे सोचा इस क्वेश्चन को। ट्राई करो, जिसका आंसर आ जाएगा हाथ खड़ा कर देना बच्चों। गोपाल अपना हाथ नीचे करो बेटा। बच्चों इस चैप्टर में रिस्क तभी है जब तुम बोर्ड पे अपना आंसर डिस्कस नहीं कर रहे हो, तुम्हारा रॉन्ग आंसर डिस्कस नहीं कर रहे हो। रॉन्ग क्यों आ रहा है, मतलब अपना मेथड नहीं बदलना है, रॉन्ग आने का रीजन तलाश करना है, मेथड वही रखना है, रॉन्ग आने का रीजन तलाश करना है, उसको डिस्कस करना है दोस्तों के साथ में। ग्रुप पे डिस्कस कर सकते हो या क्लास में मेरे साथ डिस्कस कर सकते हो।
किसी को आंसर अगर आ गया हो तो यू कैन रेज हैंड. सर सिर्फ गर्ल को कैप्टन बना सकते हैं ना इन दिस केस. यस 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 यस. देखो लिखा ना सच दैट एटलीस्ट वन गर्ल इज इन द टीम हु इज मेड कैप्टन. गर्ल को ही कैप्टन बनाना है ना. बच्चों इसका आंसर 120 आएगा. सर हियर इट वुड बी 4c1 × 7c3 राइट. यस क्योंकि यहाँ पे एक अपन ने फिक्स कर दिया है ना. बच्चों ये चीज जिसके समझ में आ गई ना, जिसको पकड़ में आ गई ना कि मेरा सेकंड एक्शन फर्स्ट एक्शन पर डिपेंडेंट बिल्कुल भी नहीं आती राइट. वहां पे तुम समझो कि तुम्हारा काम बन गया. करते हैं इस तरह के क्वेश्चन बहुत सारे करेंगे, टेंशन मत लो. अभी मेथड वन है वन गर्ल थ्री बॉय, टू गर्ल टू बॉय, थ्री गर्ल्स वन बॉय एंड फोर गर्ल्स जीरो बॉयज राइट. अब बच्चों इसको तो ये तो हम लोगों ने केसेस जनरेट कर दिए. स्टेजेस देखो बच्चों, स्टेजेस. अब स्टेजेस ध्यान से लिखना बच्चों. इस कंडीशन में क्या होगा बच्चों, वन गर्ल सेलेक्ट किया कितने वेज से बच्चों, 4c1 वेज से बराबर बच्चों. थ्री बॉयज सेलेक्ट किया कितने वेज से बच्चों, 4c3. अब बच्चों इस गर्ल को जिसको सेलेक्ट किया है कैप्टन बनाना है, कितने तरह से बना सकते हो बच्चों, 1c1 बराबर है. सेकेंड केस बच्चों, 4c2 वेज से गर्ल सेलेक्ट की, 4c2 वेज से बॉय सेलेक्ट किया बच्चों, लेकिन गर्ल को ही तो कैप्टन बनाना है, तो बताओ गर्ल को कैप्टन कितने तरह से बना सकते हो बच्चों, 2c1 बराबर ना. स्टेजेज है, स्टेजेज है. स्टेज क्या है, गर्ल सेलेक्ट हुई, बॉय सेलेक्ट हुआ, कैप्टन बनाया राइट. स्टेजेज है. यस ओके. ये केसेज है बच्चों. थर्ड केस क्या है बच्चों बता सकते हो, 4c1 बच्चों इसको टोटल कर देना, इसको टोटल कर देना, इसको ऐड करोगे तो आंसर तुम्हारा आ जाएगा 120. अच्छा मेथड वन, मेथड टू में क्या करो बच्चों, पहले कैप्टन सेलेक्ट कर लो, गर्ल्स में से एक कैप्टन सेलेक्ट कर लो बच्चों. गर्ल्स में एक कैप्टन सेलेक्ट करने का, अरे चार गर्ल है, चार में से कोई किसी को भी कैप्टन बना सकते हो ना बच्चों.
तो चार बजे किसी एक गर्ल को टैप कैप्टन बना दो, कितने बजे से बना सकते हो बच्चों? 4C1. अब टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने रहेगा बच्चों? ये फिक्स हो गया, ये फिक्स्ड है, फिक्स्ड। अब कितने कितने पर्संस बच गए बच्चों? 7 में से कितने लेने हैं बताओ? 3 7 7 3. बच्चों बताओ इसमें एटलीस्ट एक गर्ल शामिल हो चुकी है कि नहीं हो चुकी है? Yes, sir. क्या कोई गर्ल रिपीट हो रही है उसमें? No, sir. इसमें कोई गर्ल रिपीट नहीं होगी बच्चों। 4C1 से जिस किसी गर्ल को तुम कैप्टन, शी इज द कैप्टन नाउ राइट, उसका उस गर्ल के ऊपर टैग एक आ गया कि कैप्टन हो गया। ये वाला जो एक्शन है इस एक्शन को इम्पैक्ट नहीं डाल रहा है। तुम जो वहां लिखते थे बच्चों क्या लिखते थे बताओ? ऐसे लिखते थे ना, यहाँ G1 सेलेक्ट कर लिया, अब यहाँ B1 B2 बच्चों ध्यान देना इस चीज पे, B1 B2 और G2 सेलेक्ट हुआ, बराबर बच्चों? यस सर। बच्चों लेकिन ये जो सिलेक्शन तुमने लिखा है इसमें कैप्टन किसको बना दिया तुमने? G1 को बना दिया ना? यस सर। तो बच्चों क्या ऐसा सिलेक्शन अब पॉसिबल है कि G2 को कैप्टन बनाओ और B1 B2 और फिर G1 लिखो? कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते, नहीं, क्योंकि G2 कैप्टन नहीं बना सकते। 4C1 में जो एक भी है वो G1 कैप्टन G1 यहाँ पे आएगा अभी, ये कैप्टन G1 यहाँ पे, ये दोनों सेम केसेस नहीं है बच्चों? बताओ ये दोनों केसेस सेम है क्या बच्चों? बताओ। लेकिन यहाँ पे कैप्टन किसको बनाया तुमने? G1 को कैप्टन बनाया है और 4C1 में पहला बंदा ये सेलेक्ट हो रहा है। अब यहाँ कैप्टन चेंज हो गया कि नहीं हो गया बच्चों बताओ? Yes, sir. तो ये केसेस डिफरेंट हो गए कि नहीं हो गए? कैप्टन को गोलकीपर मानो, गोलकीपर मानो, तो अब तुम इन सिलेक्शंस को देखोगे। बताओ पहले केस में गोलकीपर में गोल पे खड़ा हुआ बंदा कौन सी शक्ल वाला दिखेगा? G1 दिखेगा ना? Yes, sir. और सेकंड वाले केस में गोलकीपर कौन दिखेगा? G2 दिखेगा। तो ये केसेस अलग हो गए कि नहीं हो गए बच्चों? Yes, sir. हाँ, समझ में आया नहीं आया आप लोग को? पहले बताओ। Yes, sir. राइट बच्चों, इस क्वेश्चन का आंसर 120 है। अब बच्चों इसका मेथड 3 भी ध्यान से देखो एक बार। 8C4 वेज में कोई भी चार बंदों को सेलेक्ट करो, एनी फोर पर्सन आर बीन सेलेक्टेड इन 8C4 वेज राइट बच्चों। अब इसमें से बच्चों 4C4 को निकाल दो बाहर, ठीक है? अब बच्चों बताओ ये जो जगह खाली रह गई है ब्लैंक, इस ब्लैंक स्पेस में तुम्हें कैप्टन भी तो बनाना है बच्चों। कैप्टन तो बनाया नहीं अभी किसी लड़की को तुमने, बताओ बच्चों यहाँ पे कैप्टन बनाने के लिए क्या फिल करोगे? कुछ फिल कर सकते हो? है हिम्मत किसी की? अरे भाई 8C4 में से 4C4 निकाल दिया, अब तुम्हारे पास में बच गया 4C1 सर। अरे नहीं, ये तो नंबर ऑफ केसेस हैं, ये तो केसेस बन जाएंगे। 8C4 माइनस 4C4 जो आया है उसमें एटलीस्ट वन गर्ल आई है, अब एटलीस्ट वन गर्ल आई है तो नंबर ऑफ केसेस बन जाएंगे ना? यस सर। यस सर। क्या तुम इसमें कोई फिक्स कर सकते हो? किसी गर्ल को फिक्स करते हो इसको कैप्टन बनाया और फिर इसको बनाया? ऐसे केसेस लेने पड़ेंगे ना बच्चों? क्या बोलते हो? ये वाला मेथड से कोई आंसर नहीं निकल सकता, इस क्वेश्चन में इस मेथड से कोई आंसर नहीं निकल सकता, क्योंकि यहाँ कैप्टन बनाने के लिए सिलेक्शन के नंबर ऑफ वेज मेरे को ढूंढने पड़ेंगे। G1 को बनाऊ पहला केस, G2 को बनाओ दूसरा केस, G3 को बनाओ तीसरा केस, G4 को बनाओ चौथा केस। बताओ बच्चों है कि नहीं है? Yes, sir. Yes. Yes, sir. और बच्चों हर एक केस में फिर ये सारी चीजें, सारी रामायण जो ना बदल जाएगी। ये दिस मेथड इज नॉट फिजिबल। जब भी बच्चों ऐसा आएगा ध्यान देना, जब भी ऐसा आएगा कि तुम ऐसे एक बना करके यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन में केसेस में क्वेश्चन मार्क पे चले जाओ ना, उस मेथड को तुरंत क्रॉस कर दो बच्चों, उस पर आगे मत बढ़ो। इतने इस तरह की कॉन्सिक्वेंसेस में जाओगे तो गड़बड़ होएगा बच्चों, ये ध्यान रखो। मेथड 3 यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं है। आपको पता है पिछली बार जो किया था उसमें मेथड 3 सबसे अच्छा मेथड था, 8C4 माइनस 4C4 याद आ रहा है? It's यहाँ पे वर्स्ट मेथड है। किसी को कुछ पूछना है बच्चों?
सर आंसर 140 होगा 120 हां सर 140 ये यार तुम लोग ये मेरे साथ चीटिंग मत करो यार तुम लोगों ने कैलकुलेट किया है तो ये तुम लोग मुझे बताओगे मेरे पास आंसर लिखा हुआ नहीं है इस क्वेश्चन का ये रैंडम मैंने लिखा था क्वेश्चन तो चलो मैं कर देता हूं पता कर देते हैं एक बार 4 सी 1 तो 4 हो गया ये फैक्टोरियल 7 / फैक्टोरियल 3 * फैक्टोरियल 4 हो गया ये होगा ना बच्चों यस सर ये फैक्टोरियल 4 कैंसिल तो आंसर आ जाएगा 7 6 5 4 ये कितना आ रहा है बच्चों सर 7 6 5 4 पास है अरे यार तुम तो गलती कर ही रहे हो मैं तो ब्लंडर कर रहा हूँ ये फैक्टोरियल 3 बच जाएगा सॉरी मतलब 4 सी 1 4 इनटू ये फैक्टोरियल 3 बच जाएगा तो ये आएगा 7 6 6 5 4 डिवाइडेड बाय 6 ये कितना आ रहा है बच्चों 140 मतलब भरोसा नहीं कर सकते तुम पे जल्दी से कम से कम करेक्शन ये कैलकुलेशन करेक्ट करो बच्चों एग्जाम में गड़बड़ हो जाती है सब चीज से सर आप सेकंड वाला मेथड समझा सकते हो कौन सा वाला बेटा सेकंड वाला मेथड 2 मेथड 2 में तुमने क्या किया बताओ फोर गर्ल्स में से ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है कैप्टन को रिप्रेजेंट कर रहा है ना तो 4 सी 1 वेज से तुमने कैप्टन बना दिया ओके यस सर अब तुम्हारे पास में 4C1 वेज से या तो G1 कैप्टन या G2 कैप्टन या G3 कैप्टन या फिर G4 कैप्टन बराबर yes. अगर G1 कैप्टन तो बाकी बचे कितने तीन अब सात बच गए ना सात में से कोई भी तीन ले लेना हाँ सर हाँ सर राइट उसमें कैप्टन छोड़ गोलकीपर देख ये जब पहला वाला केस ले रहा है देख इसको इस तरह से लिखते हैं इसको मैं इरेज करूंगा लेकिन लिख देता हूँ पहले तेरे लिए समझाने के लिए बच्चों कैप्टन को गोलकीपर क्योंकि गोलकीपर हम लोग को एकदम समझ में आता है एक जगह फिक्स खड़ा हुआ है उसकी शक्ल पता रहती है ये शक्ल है उसकी बट मानो बच्चों जीवन गोलकीपर आया जीवन को गोलकीपर बनाया हम लोगों ने तो बाकी बचे अब कितने बचे यहाँ पे 7 बचे ना 7 में से कोई भी 3 ले लो बच्चों राइट यस अब मान लो ये तुम्हारी फर्स्ट केस हो गई सेकंड केस में मानो तुमने G2 को कैप्टन बनाया तो गोलकीपर की शक्ल बदल गई कि नहीं बदल गई बदल गई ना अब गोलकीपर बीच में खेलेगा नहीं वो गोलकीपर गोल पे खड़ा रहेगा वो तो सेकंड वाला केस में भी कितने केसेस आएंगे 7C3 आएंगे कि नहीं आएंगे बच्चों इन 7C3 केसेस में जीवन शामिल हुआ है इसमें कोई डाउट नहीं है बच्चों इन 7C3 केसेस में जीवन भी शामिल है इसमें कोई डाउट नहीं है यहां वाले केस रिपीट होंगे लेकिन बच्चों ये जीवन जो ना अभी प्ले ग्राउंड पे खेल रही होगी ये गोलकीपर नहीं है इधर में ये गोल पे नहीं खड़ी हुई है ये दोनों डिफरेंट टीम है ये टीम और ये टीम डिफरेंट है समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है यस सर यस सर बच्चों इसी तरह से G3 को अगर मैं कैप्टन बनाऊं तब भी 7C3 वेस और G4 को कैप्टन बनाऊं तब भी 7C3 वेस बताओ आंसर कितना आ गया 4 × 7C3 ये आया ना बच्चों समझ में आया नहीं आया यस सर तुम सोचोगे तुम मैच देखने गए मैच देखते टाइम में जीवन गोलकीपर है तब चार लड़कियां खेल रही हैं तब वाला केस और G2 गोलकीपर है और चार लड़कियां खेल रही हैं तब वाला केस बताओ दो अलग अलग केस होंगे कि नहीं होंगे बच्चों यस सर यस सर यस सर इसी चीज को जैसा मैं यहां समझा रहा हूं इसी चीज को तुम क्या करो बच्चों पता है पहले वाले क्वेश्चन में अडॉप्ट करके देखो जहां कैप्टन हम लोगों ने बनाया था कैप्टन हम लोगों ने नहीं बनाया था सिर्फ गर्ल सेलेक्ट करनी थी सोचो जीवन को सेलेक्ट करो और फिर 7C3 वेज तो जीवन और यहाँ जो सेलेक्ट हुई थी लड़की वो प्ले ग्राउंड में खेल रही है दोनों और जब G2 सेलेक्ट करके 7C3 करोगे तब भी जीवन G2 प्ले ग्राउंड में ही खेल रही है बताओ दोनों टीम सेम बनी कि नहीं बनी पिछले वाले क्वेश्चन में याद है तो यस सर यस सर सेम अच्छा समझ में आया ये वाली कहानी यस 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 सर व्हाई इज मेथड 3 नॉट फिजिबल यस सर मेथड 3 Yes. बच्चे एक बार होता 8C4 माइनस 4C4 में तूने यहाँ पे ऐसा कुछ है ऐसा मान 8C4 माइनस 4C4 में तेरे पास में जो सिलेक्शंस आए वो सिलेक्शंस कैसे आए पता है एक सिलेक्शन की बात करता हूं मैं एक सिलेक्शन ऐसा आया G1 B1 B2
बी थ्री, ऐसा आया राइट। अब इस लड़की को कैप्टन बनाना है, जीवन को कैप्टन बनाना है, तो बता कितने तरीके होंगे? एक ही तरीका होगा? यस सर। अब बेटा एक बात बता कि इसमें इसमें 8c4 माइनस 4c4 में G1, G2, G3, G4 अगर ये चारों लड़कियां सेलेक्ट हुई तब बता कितने तरह से कैप्टन बना सकता है, फोर वे से कैप्टन बना सकता है? यस सर। इसका मतलब 8c4 माइनस 4c4 करने के बाद ये ब्लैंक जो है ना वो भरने के लिए तुझे केसेस चूज करने पड़ेंगे। तो वो केसेस चूज करने पड़ेंगे, तो बता ये वाला केस यहाँ पे जो आ रहा है, ये वाला केस जो यहाँ पे आ रहा है राइट, इसको पहले मल्टीप्लाई करेंगे इससे, फिर इससे, फिर इससे, फिर इससे, और फिर ऐड कर देंगे, बराबर है कि नहीं है? यस सर। यू विल गेट द आंसर, बराबर है? अंडरस्टूड सर। ऑलराइट बच्चों, समझ में आया क्या? यस सर। ऑलराइट मैं इसको इरेज कर दूंगा, तुम लोगों को समझ में आ गया ना? टीम में गोलकीपर रखना चाहिए था, उसको गोलकीपर रखते ना शक्लें दिखती है। बच्चों जब हम लोग प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस करते हैं ना इनके इसके क्वेश्चंस को शुरू शुरू में, मतलब इनिशियल स्टेजेस में, तो हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। अच्छा बच्चों एक चीज बताओ, ए ए बच्चों ये चार ऑब्जेक्ट्स हैं, इन चार ऑब्जेक्ट्स में से दो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं, नंबर ऑफ फेस कितने होंगे? 4c2 का मतलब कुछ तो होता ही होगा, ठीक है? 4c2 का मतलब ये दोनों सेलेक्ट किया, लिख दिया इधर, ये सेलेक्ट किया, और फिर ये और ये सेलेक्ट किया, ये दोनों डिफरेंट नजर आ रहे हैं क्या? ये सेलेक्ट नहीं सर, डिस्टिंक्ट लगता है कि नहीं है, तो एक ही भी होगा, सेम ही हो गया ना? देख यस सर। यस सर। अच्छा बच्चों चार में से तीन सेलेक्ट करोगे तो 4c3 आएगा कि वन आएगा? नंबर ऑफ फेस सेलेक्टिंग R objects out of and same objects. अच्छा आंसर कितना आएगा इसका? बराबर है क्या? मुझे क्वेश्चन एक्चुअली लिखना है इसमें, इनफैक्ट यहाँ जगह लिख देते हैं, फिर इसका सॉल्यूशन नेक्स्ट मोड पे लेंगे। एक बार इसका पिक्चर ले लेते हैं ना, यहाँ पे एक रुको, यहाँ पे केसेस लेने पड़ेंगे। मुझे हिम्मत दिखाओ चैप्टर में, केसेस लेकर के लिख करके देखना एक बार, इससे भी आंसर कैसे आता है, आ जाएगा, लेकिन अभी मत करो, बाद में करो। एक बार ये पिक्चर ले लो, या फिर किसी ने नहीं लिखा है तो क्वेश्चन पूरा लिख के सॉल्यूशन लिख लो बच्चों। नंबर ऑफ वेज सेलेक्टिंग आर ऑब्जेक्ट्स आउट ऑफ एन, आइडेंटिकल लिखना चाहिए वैसे इसको, बट सेम ऑब्जेक्ट्स, ठीक है? हम लोगों ने एग्जाम्पल पहले ले लिया है तो चलेगा। वी आर गोइंग थ्रू अपर अपर, धीरे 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 ऊपर जा रहे हैं अभी हम लोग। बच्चों नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में हम लोग बहुत अच्छे खासे एग्जाम्पल में पहुंच जाएंगे अभी, लेकिन तुम्हें ये गारंटी करनी है कि यस मुझे समझ में आ गया ये कहानी चल क्या रही है। जब ये तुम्हें समझ में आ जाएगा ना बच्चों कि ये कहानी में ट्विस्ट जब आता है, आंसर रॉन्ग होता है, तो किस वजह से ये रॉन्ग हो गया है,
तो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन का चैप्टर अपने आप में ही खत्म हो गया. अंडरस्टैंडिंग मीन्स कॉम्बिनेट्रिक्स खत्म. दिव्यांश फोटो डाला क्या? यस सर. बच्चों कॉपी किया क्या? ये चल रहा है, कॉपी कर रहे हो? नहीं सर, हो गया सर. ऑलराइट बच्चों, कोई जल्दबाजी नहीं है, हम लोग को आफत नहीं काटनी है, हमें आराम आराम से हर क्वेश्चन को समझते हुए चल रहे हैं. शुरुआत के दो तीन लेक्चर्स ही ऐसे होते हैं जिसमें कॉम्बिनेटरिक्स का आइडिया हमारे दिमाग में जनरेट हो जाता है, उसके बाद अच्छे प्रॉब्लम सॉल्व करने में मजा आता है. अभी सीख रहे होते हैं, अभी शुरू शुरू में सीख रहे होते हैं हम लोग, राइट. बच्चों क्वेश्चन जान दो, क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है? क्वेश्चन पूछ रहा है फाइंड द नंबर ऑफ वेज, क्वेश्चन नंबर 6. फाइंड द नंबर ऑफ वेज सेलेक्टिंग 4 ऑब्जेक्ट्स selecting 4 objects out of bachcho dhyan do pehla question third question. बच्चों कोई मुझे इसका नंबर गिन के बताओ ना कितने हो गए. 11. ठीक है. अच्छा ये कॉमा है, ये C1 C2 नहीं है यार. यस सर. अच्छा पहले का आंसर तो आ गया ना फटाफट से. हां सर. हां जी सर. 7 C4 7 C4. अच्छा दूसरा का आंसर भी आ गया ना. यस सर. चलो ये करो, आराम से सॉल्व करो. बताओ तीसरे वाले का आंसर क्या है. डन सर. आंसर बोल सर. 11. थर्ड वाले का आंसर 11? नहीं नहीं सर, 11C6. ओके ठीक है, देखते हैं. बच्चों ये जो एग्जिट है 113 से 107, ये एग्जिट कैसा है? ये हर बैच में ऐसे एग्जिट होता है क्या? हाँ सर. 20 मिनट में और भी एग्जिट हो जाएंगे. अभी 9:30 तक डबल डिजिट सर. अभी बोल दिया है तो फिर शायद से नहीं जाएंगे, लेकिन नॉर्मली 95 तक 90 तक गए. कोस्ट इधर में 2 कोस्ट है, जरा एक बार अटेंडेंस ले लो अभी. ओके सर. स्क्रीनशॉट ले लो एक बार. I'm sorry, ये 9 o'clock हम लोग को 7:30 जो है ना लेक्चर के टाइम में अटेंडेंस लेना चाहिए था. हम लोग रैंडम अटेंडेंस 2 बार या 3 बार लेंगे, उसको ग्रुप पे रखते हैं. जो लोग कॉमन इंटरनेट की वजह से गायब होते हैं वो एक्सप्लेन करेंगे, जो लोग रैंडम गायब होते हैं उनको बाहर कर देते हैं ना. क्या दिक्कत है? पढ़ने वाला बैच चाहिए ना, क्या टाइम पास बैच नहीं चाहिए ना. जो पढ़ो और तकलीफ आए ना तो बताओ. समझो इतना बड़ा टीचिंग करियर में मैं एक ही चीज सब बच्चों को कॉमनली डे वन जब से मैंने पढ़ाना शुरू किया है तब से बोलता हूँ, एक टीचर और एक स्टूडेंट, ये दोनों अगर अच्छे दोस्त बन जाए कि स्टूडेंट को तकलीफ आ रही है, वो बता रहा है अपने टीचर को, सर ये तकलीफ आ रही है मुझे समझ में नहीं आ रहा, राइट. सर मैं प्रॉब्लम सॉल्व करता हूँ तो थोड़ा धीरे धीरे सॉल्व होता है, लेकिन चीटिंग ना हो. दो दोस्त मिलकर चीटिंग, फिर दोस्त थोड़ी रहे, वो दुश्मन हो गए ना. तो टीचर और स्टूडेंट अगर अच्छे दोस्त बन गए बच्चों, मान के चलो सिलेक्शन होना ही होना है, क्योंकि जब भी दिक्कत आएगी वो बताएगा ना अपने टीचर को, टीचर सॉल्व कर देगा.
जो टीचर इतना लंबा टाइम पढ़ाएगा वो बताएगा, कोई तो आइडिया बताएगा ना कि भाई ये आइडिया से तुम सॉल्व करो, पर चीटिंग नहीं, चीटिंग मत करो। अच्छा मैं ऑफेंसिव भी नहीं हूँ, किसी ने जो अभी स्टूडेंट बाहर गया है वो हो सकता है उसका इंटरनेट इश्यू भी हो, मैं ऐसे नेगेटिव साइड पे बहुत कम सोचता हूँ, बट स्टिल वन शुड बी रेगुलर इन द क्लास। चौथे थर्ड वाले प्रॉब्लम का आंसर 11C6 किसी बच्चे ने बताया, किसी को डिफरेंट आंसर आया है क्या? सर सर एक ही गिना होगा, एक हो। उसने क्या किया, ऐसे गिन लिया इसको, है ना? तो लेकिन चार ए भी एक साथ निकल सकते हैं। और फिर 64 आंसर लिख दिया जिसने। अब ये 64 जो लिखा है बच्चों, ये बताओ मुझे मुझे इसमें से चार ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं, तो बताओ नहीं कितने कर रहे हैं? चार ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं ना? हाँ सर, चार। फोर ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं। तो बच्चों ऐसा भी तो हो सकता है तुमने जो सेलेक्ट किया उसमें तो तुमने ए बी सी डी ए सेलेक्ट कर लिया, 64 में एक तरीका ये है ना बच्चों? लेकिन बच्चों तुम लोगों ने 64 इज अ वेरी लेस आंसर, मतलब बहुत छोटा आंसर है जो कि गलत आंसर है, राइट? मतलब इससे बहुत ज्यादा आंसर आना चाहिए बच्चों। एक ये तरीका तुमने काउंट ही नहीं किया एक्चुअली, बताओ ये 64 में ये तरीका काउंट हो रहा है क्या बच्चों? नहीं सर, नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा सर। इसका मतलब 64 तो रॉन्ग आंसर चला गया बच्चों, मानते हो ना? यस। जब आता है 11C4 पे बच्चों, 11C, ये समझ में आया ना 64 रॉन्ग क्यों है? यस सर, यस सर। अब बच्चों 11C4 पे आते हैं, 11C4 पे आते हैं, 11C4 वाला आंसर रॉन्ग क्यों होगा उसको देखते हैं बच्चों। 11C4 जब तुम आंसर लिखते हो, 11C4 जब तुम आंसर लिखते हो तो बताओ जब ये चार सेलेक्ट होंगे तो 11C4 का एक तरीका होगा क्या ये बच्चों? यस सर, चार आइडेंटिकल 11 में से सेलेक्ट करने का एक ही तरीका होगा ना बच्चों? यस सर, यस सर। बच्चों ये चारों आइडेंटिकल 11 में से सेलेक्ट करने का एक ही तरीका है कि चारों एक को सेलेक्ट कर दो बस। यस सर, बराबर है ना? तो बताओ 11C4 का जो आंसर आएगा इसको 11C4 का जब तुम इन चार को सेलेक्ट नहीं करके मानो दो को सेलेक्ट कर रहे होते और बीसी कर रहे होते तब भी 11C4 आंसर रहते होते, गलत होता ना बच्चों? यस सर, आर यू गेटिंग माय पॉइंट? अच्छा बच्चों एक चीज बताओ, 11C4 आंसर बड़ा है कि छोटा है? जो वे है वो एक ही होना चाहिए, एक ही तरीका होना चाहिए, लेकिन इसके तरीके 11C4 वेस में हम लोग काउंट कर रहे हैं, बताओ सही है कि नहीं बच्चों? यस सर, इसका मतलब ये आंसर बड़ा है तो ये भी गलत है, तो ये भी गलत है। तो बच्चों ऐसे क्वेश्चन जिनमें ये रेपिटेशन होता है ना उसमें क्या किया करो, बताए जान दो सब लोग, ऐसे ऐसे बॉक्सेस बनाया करो सबसे पहले। और बच्चों बॉक्सेस में जो सेट्स है ना वो सेट्स बना लिया करो, बॉक्सेस में सेट बनाने का मतलब अब चार का तो एक ही बॉक्स बनेगा ना बच्चों, चार ए है तो एक ही बॉक्स बनेगा ना, तीन ए का भी एक बॉक्स बनेगा बच्चों, ये भी एक बॉक्स बनेगा ना बच्चों। अच्छा बताओ बच्चों अगर मतलब चारों सेम सेलेक्ट करने हो तो एक बॉक्स बन गया, तीन सेम सेलेक्ट करने हो तो बच्चों एक ही बॉक्स बनेगा ना? यस राइट। नहीं तुम्हारा आंसर श्लोक, तुम्हारा आंसर रॉन्ग है बेटा, है ना? थोड़ा वेट कर लो प्लीज, अब आंसर मत लिखो, सीख लो पहले बच्चों ये वाला क्वेश्चन सीख लो, मैं गारंटी कर रहा हूं तुम्हें एक बहुत अच्छा प्रॉब्लम, आज तो नहीं नेक्स्ट लेक्चर में एकदम शानदार प्रॉब्लम नेक्स्ट लेक्चर में मैं तुम्हें कराऊंगा, लेकिन ये वाला सीख लोगे ना तो अगले बार तुम लोग स्ट्रगल करके शायद आंसर दे पाओ,
and that problem is a blasting problem. It's a very good problem. ठीक है? बच्चों third वाला दो similar आए बच्चों. ऐसे ऐसा जो box बनेगा वो क्या बनेगा? उसका sets बना लो बच्चों. उसके sets बनेंगे बताओ. A का एक set बनेगा बच्चों. Say yes or no. Yes sir. Yes sir. B का भी एक set बनेगा बच्चों. Say yes or no. Yes sir. Yes sir. और एक set और बनेगा ना बच्चों. C का. टू सेम ले ले बच्चों. ठीक है. अब बच्चों अब जो सेट बनेगा लास्ट सेट वो कौन सा बनेगा? सब डिफरेंट वाला सेट बनेगा कि नहीं बनेगा? यस यस सर. और सारे डिफरेंट वाला सेट क्या बनेगा बच्चों? ए बी सी डी डी ये बनेगा ना बच्चों? Yes, sir. अब मुझे एक चीज बताओ बच्चों. इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अब अपने पास में दिक्कत बची नहीं है. मैं पहले लिख दूं 11C4 ये बिग है बच्चों. बिग आंसर. रॉन्ग आंसर है ये. 6C4 है स्मॉल आंसर. ये भी रॉन्ग है बच्चों. लेकिन जो एक्चुअल आंसर आएगा ना बच्चों वो केसेस आएंगे. केसेस आएंगे. केस वन बच्चों. केस वन ऑल सेम. आंसर बाद में लिखेंगे बच्चों. चारों सेम ही सेलेक्ट कर ले बच्चों. दूसरा केस है चारों सेम वाला आ गया बच्चों. दूसरा केस है 3 सेम और एक डिफरेंट ले ले बच्चों. अरे बाबा इन दोनों की पिक्चर अलग अलग नजर आएगी नहीं आएगी बच्चों? हाँ सर. Yes, तुम सेलेक्ट करोगे तो इन दोनों की पिक्चर अलग नजर आएगी ना. Yes. तो तीसरा केस क्या लोगे बता सकते हो मुझे? तीसरा केस क्या होगा? सर टू सेम. बोलो बच्चों करेक्ट है कि नहीं है? यस सर. अब बच्चों ये बताओ टू सेम टू डिफरेंट ये भी तो केस है? यस सर. और बच्चों एक केस और आएगा सर. ऑल डिफरेंट. अच्छा अब ये क्वेश्चन जो ना एकदम जिसको कहते हैं लल्लू छाप क्वेश्चन जिसको बोलते हैं ना बच्चों वो बन चुका है ये क्वेश्चन. अब इस क्वेश्चन में दम ही नहीं रह गया. बताओ बच्चों इसका आंसर बताओ क्या होगा? सर वन. सही है ना बच्चों? ये केसेस है और ये स्टेजेस है. यहाँ पे ये स्टेज ये केसेस है ये सब एड हो जाएंगे. या तो ऐसे सेलेक्ट होगा या फिर ऐसे. बराबर बच्चों? ये लास्ट क्वेश्चन कर रहे हैं. हम लोग का प्रॉमिस क्या था? 1.5 आवर पढ़ाई करेंगे एग्जाम नो टॉक्स. और 1.5 आवर के बाद में किसी की कोई क्वेरी रह जाएगी तो उसको लेंगे. इससे ज्यादा लंबा लेक्चर नहीं रखेंगे राइट. तो ये लास्ट क्वेश्चन ही रखते हैं बच्चों. 3 सेम 1 डिफरेंट. 3 सेम 1 डिफरेंट बच्चों. नहीं ऐसे मत करो यार. थ्री सेम तो बच्चों एक ही तरह से ले सकते हो ना. थ्री सेम एंड 1 डिफरेंट बच्चों. मल्टीप्लाई होगा कि नहीं होगा? 1 डिफरेंट. डिफरेंट में कितने डिफरेंट है? 5 डिफरेंट नहीं है बच्चों. 3 सेम में ए तो आ चुका है ना. अब कितने डिफरेंट बचे? 6 डिफरेंट नहीं बचे. कितने डिफरेंट बचे? 4. ये तो गया. 5 डिफरेंट बचे. 5 बोला. अच्छा 5 ही बोला था क्या? हाँ सर. हाँ सर. 5 into 5C1. बोलो बच्चों सही है कि नहीं? यस सर. ऑलराइट बच्चों अब नेक्स्ट वाले केस पे थोड़ा ध्यान देना. टू सेम बच्चों कितने ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं बताओ? 4 ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं. टू सेम सेलेक्ट करने हैं. टू सेम बच्चों बताओ टू वाला जो सबसेट है वो किधर बना हुआ है? ये बना हुआ बच्चों. टू सेम का मतलब कितने पैर है? 3 पैर है ना बच्चों? 3 पैर में से इन 3 पैर में से कोई भी 2 पैर सेलेक्ट कर लो बच्चों. कोई भी 2 सबसेट सेलेक्ट कर लो. 3C2 बताओ 4 सेलेक्ट हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे बच्चों? हो जाएंगे सर. 3C2 × 4C2. क्यों बता 3C2 में मैंने कितना सेलेक्ट कर लिया? 4 ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो गए. अब इनटू क्यों करना? इनटू किससे करना है बता? सॉरी आराम से. अरे अपने को भागदौड़ करनी ही नहीं है. मैंने फाइनल किया हुआ है
कि चैप्टर में किसी भी बच्चे को कोई तकलीफ आता तो एकदम भागदौड़ कर रही है। हाँ, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए जैसा फर्स्ट केस में बोल रहा था सर मैं तो फ्लाई करके जाऊंगा ऐसे भी में, वो कोई पूछेगा तो बहुत डांट खाएगा। रीजनेबल क्वेश्चन एकदम अलाउड। बच्चों टू सेम में कोई भी दो सबसेट सेलेक्ट कर लो तो चार लेटर सेलेक्ट हो जाएंगे। भाई ये सिलेक्शन कैसा है बच्चों, ये सिलेक्शन कैसा है पता है? कुछ इस तरह का है, या तो ए ए बी बी सेलेक्ट होगा, या फिर ए ए सी सी सेलेक्ट होगा, या फिर बी बी सी सी सेलेक्ट होगा। बताओ बच्चों सही है कि नहीं है? यस सर। यस सर। और कोई बच रहा है क्या बताओ इसमें? और कोई बच रहा है? नहीं सर। नहीं सर। बस अरेंज तो नहीं करना है, सेलेक्ट ही तो करना है, दैट्स इट। बच्चों इसको इरेज कर दूं क्या? इसकी जरूरत नहीं है ना? नहीं सर। नहीं सर, इरेज कर दो मतलब। नहीं जरूरत है, इरेज कर दीजिए सर। ऑलराइट, अच्छा ठीक है। अब बच्चों इस पे आ जाओ। टू सेम टू डिफरेंट, टू सेम टू डिफरेंट, टू सेम। बच्चों कितने कितने पेयर है सेम वाले? थ्री। तो तीन में से कोई भी एक पेयर सेलेक्ट करो। थ्री सी वन, वैसे थ्री सी वन से बच्चों एक पेयर सेलेक्ट किया तो या तो ए सेलेक्ट हुआ या फिर बी बी या फिर सी सी, ये सेलेक्ट हुआ ना बच्चों। yes, मुझे टू डिफरेंट सेलेक्ट करने हैं तो बच्चों टू डिफरेंट कहां से सेलेक्ट होंगे? यहां से सेलेक्ट होंगे ना? yes, sir. और बच्चों डिफरेंट बच्चे कितने हैं अभी? बच्चे कितने हैं? एक तो इधर चला गया है तो बच्चों इसका आंसर कितना आएगा बताओ? बच्चों जरा एक बार फटाफट से प्लीज मेहनत करके इसको ऐड करके बताओ क्या आंसर। सर हाँ बोलना सर, प्लीज एक्सप्लेन द फोर्थ पार्ट अगेन प्लीज। वो 5 से 2 वाला में फिर भी डाउट जा रहा है, टू डिफरेंट वाला में। अच्छा सुन, टू सेम तूने लिए तो टू सेम के कितने तरीके? तीन तरीके है ना, ये तीनों तरीके यहां लिख देता हूं। या तो ए ए लिया, या फिर बी बी लिया, ये फिर सी सी लिया। ये टू सेम वाला एक, ये फोर्थ वाला ही पूछ रहा है बेटा? फोर्थ वाला सर। हां ये तीन केसेस बन गए टू सेम वाले। अब टू डिफरेंट ले रहे हैं, टू डिफरेंट ए वाले केस में कितना होगा बेटा? ये ए चला गया तो 1 2 3 4 5 में से कोई दो लेगा, 5 c 2 ऐसा लेगा। हां सर। तो दो लेटर यहां आ गए और दो a आ गए। अब जब b भी लेगा बच्चा तो ये b गायब हो गया ना यहां से, ये b गायब हो गया ना। हां सर। तो फिर उसके a c d। हां सर, गॉट इट। फिर 5 c 2 आ गया, फिर 5 c 2 आ गया। ये 5 c 2 कितनी बार आया बेटा? तीन बार आया। तो ये तीन बार जब आया तो ये लिखा देख, 5 c 2 * 3। ये तीन बार मतलब 3C1 हो गया ना बच्चे, 3C1 का मतलब तीन में से एक कोई पेयर सेलेक्ट किया है कि नहीं? समझ में? Got it sir, thank you very much. सर आंसर 63 है। आंसर 54 है। अरे यार क्या करते हो यार, तो लोग ऐसे मत करो यार, दिस इज चीटिंग। सर 54 है। यस सर 54 आ गया। यस सर 54 इज द आंसर राइट। हां बोल बेटा। थर्ड केस समझा सकते हो? थर्ड वाला केस, टू सेम राइट बेटा। टू सेम में एक बार बता, ये तेरे को हमेशा बॉक्सेस तो हर क्वेश्चन में बनाने चाहिए। जब भी इस तरह का सिलेक्शन होगा ना बेटा, सिमिलर से दिखेंगे, आइडेंटिकल से दिखेंगे तो केस तो बनाई लो। ओके, केस बना के उसमें सबसेट्स भी लिख लो इस तरह के। अब टू सेम तुझे चाहिए मतलब टू सेम आएंगे तो यहीं से ना बेटा। यस सर। राइट, तो मान ले ए ए और बी बी ले लिया, या फिर ए ए और सी सी ले लिया। yes. या फिर बी बी और सी सी ले लिया, तीन ही तरीके हुए ना। सी सी और बी बी लेना और बी बी और सी सी लेना, ये तो सेम हो गया ना बेटा। yes, sir. भाई इन तीन पेयर में से कोई भी दो पेयर सेलेक्ट कर, तीन पेयर में से। तो ये तीन पेयर जो ना, इनको ऐसा मान कि तीन बंदे जो ना अपने किसी बॉक्स में खड़े हुए हैं। अब उनमें से तो इनको बुला कि भाई तुम्हें इधर आना है, मेरी तरफ आना है, तो तू क्या करेगी? तीन में से कोई भी दो इधर आ जाओ तो कितने तरह से आएंगे? या तो ए बी बी बार आएगा, या फिर ए सी सी बार आएगा, या फिर बी बी सी सी बार आएगा, बराबर। तो तीन में से कोई भी दो सेलेक्ट कर ले, तीन में से कोई भी दो सेलेक्ट कर ले तो यहाँ कितने लेटर सेलेक्ट हुए, कितने ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हुए बेटा? चार ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हुए ना। चार।
Yes. That's it. This is what I am saying. Right? Yes. Type इसका इस तरह का कुछ टाइप हो गया. A A B B इस तरह का. Like, etc. बराबर है? बच्चों समझ में आया ये? Yes. Yes sir. All right. बच्चों एक बहुत अच्छा प्रॉब्लम, मतलब इसका सबसे बढ़िया प्रॉब्लम, इस पैटर्न का सबसे बढ़िया प्रॉब्लम हम लोग नेक्स्ट टाइम लेक्चर जब स्टार्ट करेंगे तब करेंगे. एंड आई एक्सपेक्ट कि तुम लोग इसको सीख के आओ, इसको समझ के आओ और नेक्स्ट वाला प्रॉब्लम ज्यादातर बच्चे इसको क्रैक करके दिखाए. ठीक है बच्चों? Yes.